तो जैसे दुनिया दारोलासबाब है ऐसे ही रबुल्जत ने इंसानों के दिलों के अंदर दीन आ जाए लोग इंसानों को इंसान लोग अल्लाह को पहचानने वाले बन जाए इसके लिए अल्लाह पाक ने हजरा अम्बिया व सलाम की मेहनत को सबब का दर्जा दिया है तो नबी वाली मेहनत के सबब को इख्तियार जब किया गया तो अल्लाह ने नबियों की मेहनत को स्वब का दर्जा देकर अल्लाह पाक ने लोगों को हदायत हदायतमी हदायत तो ही देते हैं जैसे खेती बाड़ी की मेहनत की जाती है स्वब इख्तियार किया जाता है खेतियां तो ही उगाते हैं अनाज तो अल्लाही देते हैं बागबानी की मेहनत को स्वब इख्तियार किया जाता है तो फल तो भी अल्लाह लगाते हैं बागबान बाग में मेहनत करने वाला वो तो फल नहीं लगाता फल तो अल्लाह अपनी कुदरत से लगाते हैं ऐसे दोस्तों हो एक तजारत की मेहनत है जिससे माल हासिल होता है तो दोस्तों भाइयों तजारत की मेहनत ताजर करते हैं लेकिन भाई उसके अंदर से माल तो अल्लाह ही दादा फरमाते हैं एक ही लाइन के दो ताजर हैं साथ साथ उनकी दुकानें है एक की तजारत से उसको नफा हो रहा है दूसरे की तजारत तो सारे में जा रही है इंटरनेशनल इस्लामिक स्टूडियो तो करने वाली जात कौन है अल्लाह की जात है। नफा देने वाली जात, तजारत की शक्ल से माल की शक्ल में तो अल्लाह की जात है ऐसे ही दोस्त और भाइयों ने दुनिया के अंदर मेहनत की जिसके नतीजे में अल्लाह रबुलुजत ने लोगों को दीन पर चलने की इस्तेदाद पैदा की हाँ जिनके मुकद्रे के अंदर हदायत थी अल्लाह ने उनको हदायत दी। जो महरूम और शकी बदब थे वो हदायत से महरूम रहे तो हदायत अल्लाह के हाथ में है नतीजा अल्लाह के हाथ में है जरात की मेहनत से तुम्हें अनाज मिलता है तजारत की मेहनत से दोस्त और भाइयों माल मिलता है बागबानी की मेहनत से फल मिलते हैं सनतकारी की मेहनत से मसनूआत मिलती हैं। ऐसे मेरे दोस्त और भाइयों हजरात अम्बियात वसलामती मुबारक की मेहनत से अल्लाह पाक दीन पर चलने की हदायत ताफरमाती है अल्लाह हदायत ताफरमाते हैं कानून की मेहनत का नतीजा सियासत की मेहनत का नतीजा धन तजारत की मेहनत का नतीजा माल और सनदकारी की मेहनत का नतीजा मसनुआत चीजें ऐसे हदायत और अम्बिया वसलाम की मेहनत का नतीजा क्या है मेरे दोस्त और भाइयों हदायत का आजा है हदायत का आ है तो हदायत वो मुबारक नेमत है वो नूर है वो रहनमाई है वो अल्लाह की तरफ से रहनमाई मिलती है जिस पर इंसान दीन पर चलकर दुनिया और आखिरत की कामयाबी को हासिल करता है तो दुनिया और आखरत की जो कामयाबी मिलेगी जैसे हदायत की मेहनत तो से मिलेगी इंटरनेशनल हदायत तो की तो मेहनत तो का नाम दावत है दावत है तो सारे अम्बीएल अहम हदायत की मेहनत लेकर आए दीन की मेहनत लेकर आए उनकी मेहनत के नतीजे में जिनके मुकद्दर में हदायत थी अल्लाह ने उनको हदायत रह तो पहले अबी आलम आए मेहनत करके गए और अल्लाह नबी भेजते रहे एक एक-एक वक्त के अंदर कई कई नबी भी आए बल्कि ऐसा हुआ कि बाप भी नबी है बेटा भी नबी भाई कोई भाई भी नबी है जनाब कोई भी नबी ये खास कबीले के लिए कोई खानदान के लिए और कोई इलाके के लिए कोई محدود जमाने के लिए सारे तएल्लुम व सलात के इख्तिताम पर अल्लाह पाक ने जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि को बख्श दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरना ने हजरत अंबिया अलैहि वसल्लम की का दुनिया के अंदर महूस रवाना अल्लाह ने खतफ करवा दी है आपके बाद अल्लाह की तरफ से ऐलान हुआ इर्शाद आया कि अब क्या तक नबी सलातलाम के बाद कोई नबी नहीं आएगा तो वो मुबारक मेहनत जो अम्बियातम करते थे लोगों को दीन पर चलने के लिए हदायत की तरफ मतवज करने के लिए आखरत की और दुनिया की कामयाबी हासिल करने के लिए उस मेहनत के करने का मुकलफ अल्लाह अबत ने उम्मत मोहम्मद सल अलाम को तो हमारी और आपकी जो बेसत है नबियों वाले मकसद पर है बल्कि सही मानों के अंदर आप सल्लाह जिस मकसद के लिए दुनिया के अंदर मबूस हुए अल्लाह अबत ने इस उम्मत के हर फर्द मर्द और औरत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले मकसद पर इसकी बेसद की है रिकॉर्ड हम और आपका दुनिया के अंदर आने का वही असली मकसद है जो नबी सलासलाम की जिंदगी का मकसद है उस मुबारक मेहनत को हम इख्तियार करेंगे जिस मेहनत को आप आपल् ने किया और आपके सिहापा रजी जुमाइन ने किया तो उस मेहनत को मेरे दोस्तों और भाइयों सीखना हर मुसलमान की जिम्मेदारी है और उस मेहनत को अमली तौर पर इख्तियार करना हमारी और आपकी हर मुसलमान की जिम्मेदारी है और हर मुसलमान को उस मेहनत का मेहनती बनाना हमारी और आपकी हर मुसलमान की जिम्मेदारी है जैसे और चीजों के बारे में हमसे आखरत में सवाल किया जाएगा जैसे कब्र के सवाल आते आप हैं आपका रब कौन आपका दीन क्या के बारे में क्या जानते हैं मैदान में शर्मे अल्लाह अकबर जिंदगी कैसे गुजार कर आए जवानी कैसे गुजार कर आए माल कैसे कमाया खर्च कैसे किया और जो दीन का इलम तुम्हारे पास थे इस पर क्या अमल करके आए यहाँ ये सवाल होंगे ये उम्मत भी मशहूर है उस मुबारक मेहनत की जिस मेहनत जिस मकसद के लिए अल्लाह अल्लाहत ने जिस मेहनत के लिए अल्लाह ने हमें और आपको हजूर वसल्लम की उम्मत अंदर पैदा किया है तो हम और आप सारे के सारे आखिरत में अल्लाह के हजूर में जवाब दे जैसे अम्बिया अहमुलसलातम से पूछा जाएगा ऐसे सुम्मत से भी सवाल किया जाएगा कि आपके जुम्मे जो मेहनत लगाई थी उस मेहनत को क्या किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत सबसे बुनियादी चीज मेरे दोस्तों और भाइयों वो इज्तमी थे मशुरा कर रहे हैं मशरा हो रहा है मस्जिद नबी के अंदर नजद की तरह जमात कैसे भेजी जाए यमन में जमात कैसी भेजी जाए हबशा में जमात कैसे भेजी जाए मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जमातों को भेजने की शक्ल जाती थी खुद कहां कहां जाए और फिर किस किस को किस इलाके के अंदर भेजा जाए तो मेरे दोस्त और भाइयों कायम होगी मशवरे से अब इस मशवरे के अंदर मस्जिद के मशवरे बहनना घर के मशवरे के अंदर बहनना और फिर जमातों की शक्ल के अंदर निकलकर रोजाना मशवरे की शक्ल इख्तियार करना मकाम पर रहकर भी और जमातों में चलते हुए भी तो मशवरे से मेरे दोस्त और भाइयों आपस में जोर भी पैदा होगा और अल्लाहत के यहां से ऐसी चीजें अल्लाह पाकि नसीब फरमाएंगे कैसे फला इलाके वालों को फला बस्ती वालों को फला शहर वालों को कैसे मुसलमानों को इस मेहनत पर डाला जाए तो मशवरों के अंदर अल्लाह ने खैर रखी है मशवरा बुनियाद बनता है कोई बच्चा पैदा होता है उसके लिए मशवरा किया जाता है इसको डॉक्टर बनाना है इसको इंजीनियर बनाना है इसको एडवोकेट बनाना है इसको ताजर बनाना है मशुरे किए जाते हैं हर कारोबारी मशुरा करता है मेरी मेरा कारोबार कैसे बढ़े हर फैक्ट्री वाला मशुरा करता है मेरी फैक्ट्री कैसे नफा बख्शो कैसे इससे नफा मिले तो मशुरा घरों के अंदर करना मस्जिदों में बहन करना जमातों में निकल कर करना मेरे दोस्तों भाइयों ये बुनियाद बनता है नकलो हरकत के वजूद में लाने का नकलो हरकत के वजूद के अंदर लाने का जब हम और आप अल्लाह की दीन की खातर घरों में बैठकर मस्जिदों में बैठकर मशवरा करेंगे अल्लाह पर मफहम है दीन की खातर एक घड़ी की फिक्र कर लेना साठ सत्तर साल की इबादत से ज्यादा हो सके तुम्हें जब मस्जिद के बैठे में बैठेंगे और आमाल का मशवरा करेंगे हर हर मुसलमान को दीन पर लाने की मेहनत का फिक्र करेंगे तो आधा घंटा लग जाएगा तो मेरे दोस्त तो और भाइयों अल्लाह के और अल्लाह पाक की तरफ से रहमत नाज़िल होगी और अल्लाह हमें इन सर सी फरमाएगी और जब सारे आलम की इंसानों की हदायत की नीयत करके बैठेंगे तो मेरे दोस्त और भाइयों इसका असर अल्लाह पाक की तक आने वाले इंसानों और जुबानों पर डालेगा और अल्लाह पाक यहां से इस मशवरे में बैठने वालों को अज़र भी अल्लाह पाक सारी दुनिया के अंदर हदायत के आने का लाता फरमाएंगे। ये है हमारा सरमाया आखरत इससे अल्लाह पाक हमें दुनिया भी कामयाबी देंगे और तो मरने के बाद भी कामयाबी देंगे तो भाई दूसरी बात नकलो हरकत है उस मशवरे के नतीजे के अंदर मेरे दोस्तों हम घर घर जाकर दावत देने की फिक्र घर घर जाकर फर्द फर्द तक जाकर दावत देना हजरात फरमाते हैं कि बालक मर्द जितने हैं मस्जिद की जमात इसकी फिक्र करे कि हर मुसलमान का ताल्लुक मस्जिद के साथ जुड़ जाए इब्तदी दर्जे के अंदर वो नमाज पढ़ने वाला बने और फिर तालीम में बैठने वाला बने और फिर अल्लाह के रास्ते की जो नकलोहरकत है अपने मुकामी गश्तों के अंदर मशरों के अंदर और बैनूनी गों के अंदर शिरकत करे हत्या के इतना जज्बा बन जाए कि वो तीन दिन की जमात में जाने वाला बने चिल्ला चार महीने के लिए निकले और यहाँ और फिर अल्लाह पाक तोहफी को फरमा दे तो वे फिर पूरी दुनिया के अंदर इस मेहनत को लेकर जाने वाला बने तो हर मुसलमान को इस मेहनत का मेहनती बनाना है तो नकल हरकत क्या है मस्जिद से निकलकर कर मशुरा करके घर से निकलकर कर मशुरा करके दोस्तों एक एक आदमी के पास जाना है उसको इस बात का समझाना कि दुनिया के अंदर क्यों आए हैं अल्लाह ने किस लिए भेजा है जैसे रात बड़ी तफसील से बात आई अल्लाह ने हर इंसान को बहसीत इंसान को अल्लाहत ने अपनी बंदगी और इबादत के लिए दे इंटरनेशनल बहसी अल्लाह ने हमें और आपको मेरे दोस्त और भाइयों सारे इंसानों को अल्लाह ने अपनी बंदगी के लिए इबादत के लिए फर्माबरदारी के लिए तेबेदारी के लिए मदद की फर्माबरदारी क्या है जिस कामों को करने का अल्लाह ने हुक्म फरमा दिया उनको कर लेना और जिन कामों से अल्लाह ने बचने का हुक्म फरमाया उससे बच जाना इसी का नाम तेबेदारी और अल्लाह के हर हुक्म को जनाब रसूल सल्लासम के तरीके पर पूरा कर देना नाम है इन गश्तों के अंदर शिरकत करना रोजाना आई तीन घंटे कम अज कम असल तो फरमाते हैं कि हर मुसलमान को आठ घंटे रोजाना दावत के निकालने चाहिए।, चाहिए तो जब हम घर घर जाकर अमूमी गश्त की शक्ल में सूसी गश्त की शक्ल में रोजाना की मेहनत के अंदर घर घर जाकर दावत देंगे अल्लाह से होता है अल्लाह की गैर से नहीं होता है अल्लाह की तरफ बुलाएंगे अल्लाह की सिफात को बयान करेंगे अल्लाह की कुदरतों को बयान करेंगे दावत ही वो मजबूत कुफ्वत है कि जिसके जरिए से अल्लाह पाकि दिलों की जमीन को जरम करते हैं अल्लाह की बड़ाई का हल चलाना अल्लाह की बड़ाई को बोलना अल्लाह की अजमत को बोलना अल्लाह की सिफात का तस्करा करना दुनिया के फानी होने को बोलना आखरत के हकीकी होने को बोलना कबर के हाल को बयान करना जैसे दोस्तों भाइयों तो दो दिन से एक बात चल रही है हाँ हजूर अक्रम ने इशाद फरमाया ज़िब्राइल जरा आखरत का हाल तो बयान करे जन्नत का हाल तो बयान करे अर्ज किया यारसूल महुम अर्ज कर रहा हूं एक हजार साल आग जलाई गई जहन्नम सफेद हो गई और एक हजार साल और आग जलाई गई जहन्नमानशनल इस्लामिक स्टूडेंट एक हजार साल और आग जलाई गई दो हो गई सारी जहन्नम सुर्ख श्याह और इतने दर्दनाक हिस्से हैं उसके हमारा आप अंदाजा नहीं कर सकते जैसे भी बात आई फरमाया अगर जहन्नम के अंदर से दोजक के अंदर से एक सुराख दुनिया के अंदर कर दिया जाए तो सारी दुनिया बसम हो जाए और जहनम की जंजीरों में से एक जंजीर दुनिया भर के पहाड़ जमा करके उस पर रख दिया जाए तो सारे पहाड़ पिघल कर मैदान बन जाए वसल्लम खामोश होंगे इब्राहल भी खामोश होंगे फिर जब्राही ने उसकी दर्जे बयान भरमाए सबसे दर्दनाक सबसे ज्यादा अजियत देने वाला सबसे ज्यादा आजाब वाला हिस्सा सबसे नीचे है उसका नाम हाविया है उसमें कौन होगा अज क्या उसके अंदर मुनाफिकीन होंगे उससे कम दर्जे के अजाम वाला हिस्सा उसका नाम क्या है उसका नाम जहीम है उसमें क्या होगा उसमें कौन होंगे मुशरकीन होंगे। सबसे कम दर्द अजाब वाला हिस्सा कौन सा होगा वो सबसे ऊपर वाला जिसको जहन्नम कहते हैं उसमें कौन होगा उम्मत मोहम्मद सल्लम के गुनागा उससे नीचे वाले में जिसमें जिस ज्यादा अजाब होगा उसमें सारे यहूदी या ईसाई और ऐसे ही तीसरे तो मेरे दोस्त और भाइयों जहन्नम की हाल को बयान करना है कबर में मुर्दे के साथ क्या होता है इसको बयान करना है मिट जाने वाली दुनिया का तस्करा कम बाकी रहने वाली आखरत का तस्करा जितना घर घर जाकर करेंगे फर्द फर्द पर जाकर करेंगे अल्लाह और दिलों की जमीन को नरम करेंगे और दीन पर चलने की इस्तेदात पैदा करेगी और फिर भाई नकल हरकत में वजूद में लाकर दावत देना तालीम के हल्के लगाना अल्लाह ने क्या अरशाद फरमाया नबी ने क्या अरशाद फरमाया इस अमल की क्या कीमत है इस अमल के छोड़ने की क्या सजा है जैसे सच पर चलेगा सच बोलेगा अल्लाह उसको निजात देंगे जिसने झूठ बोला वो हलाक हो गया